दम है उतना जोर लगा दे। हम हिंदुस्तानी एक हैं और एक ही रहेंगे। आगे इस मुल्क का ऐसा हश्र करेंगे हम कि तुम्हारा दिमाग चलना जाएगा। समझ में नहीं आएगा कि पहले घर बचाए या सरहद। लकी आइंदा किसी सिपाही की वर्दी पर हाथ मत डालना। अच्छा, देखते हैं ये वर्दी कब तक तेरे शरीर पर रहती है। वर्दी रहे न रहे, जिस दिन मुझे देश के गद्दार का पता चला चीर दूंगा। भीख में मिली रोटी और दान में मिले हथियार लेकर इतने बड़े बड़े दावे अच्छे नहीं लगते। लकी साला जिस थाली में खाता उसी में छेद करता है। रुपयों की लालच में अपने देश को बेचने चला था हरामजादा।